बर्तमान आम आउटडोर करुचे आम देखुचु आउटडोर आउट ऑफ 100 पिला जब आम देखुचु 80% पिला बर्तमान थंडा काश जर होकर आस तेणु माने माँ मैंने बहुत अस्थिर होकर दौड़ी जे मो पिला को थंडा काश हो सार कौन करी ज्वर छाड़ू ना बर्तमान देखा जे थंडा काश होना यार कॉमन कोज हो भाइराल टोटाल भाइराल ताकू जदि आपण माने आउटडोर बसिकी ताकू जदि खाली आपण टिके तुम नेजाल ड्रॉप खाओ आउ टिके एंटीहिस्टामिन टिके कौन टिके लिखिदेलु माँ मैंने से आदू साटिस्फाई हो पारना से भावुं जे मो पिला टिके एंटीबायोटिक दरकार एंटीबायोटिक नहेले मो पिलार माने पिला सुस्थ हम ना तेणु से नहीं चलीगले तापर से कौन कले ना जाकि कौटी गोटे मेडिसिन स्टोर पर मागिकी एंटीबायोटिक खावा स्टार्ट करदे किंतु इट इज ए टोटाल भाइराल तेणु यहाँ एंटीबायोटिक किसी आवश्यक ना यही पिला मानक आपन कौन करेंगे टिके तुलसी रस महू टे खोइबे आपन ताकू नाकरे टिके ड्रॉप पकेबे किंबा ताकू टिके माने हाइड्रेशन टिके करे पानी टिके बेसी पीबो नो एंटीबायोटिक किसी एंटीबायोटिक आवश्यक भी ना किंतु आमे कौन करूचु वी डॉक्टर्स मोस्ट ऑफ द डॉक्टर्स आमे कौन करूचु ना मिसयूज ऑफ एंटीबायोटिक क्वाक लेवल रे मिसयूज ऑफ एंटीबायोटिक्स ये केस गुड़ा आम देचु केते एंटीबायोटिक दरकार जिते देखिले जे हाई टेम्परेचर इज देयर कफ इज देयर आम स्टेथ पकेलु देखिलु दुई साइड रे क्रेपिटेशन शुणा जाउची ताहले आम जानबू ना एटा हुए तो एटा बैक्टेरियल इन्फेक्शन होते पारे तेणु आम से पिला टॉक्सिक रोची ताहले आम कौन करूँ विल स्टार्ट एंटीबायोटिक विथ प्रोडक्टिव कफ आम कफ सिरप देबू एवं नाक नेजाल ड्रॉपटा पकेबू तेणु मोर मेसेज होची जे वर्तमान जो भाइराल फिवर जो रेट माड़ी चलती बर्तमान ये यूआरटी ओपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होची तेणु तापाई केवल माने माँ मैंने जदि केवल घरे रहीकि भी चिकित्सा करें अस्थिर हवा दरकार ना ताको टिके ज्वर जदि होची पारासिटामोल सिरप टिके खोइबे 15 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट पारासिटामोल खोइबे ताको टिके नाकर नेजाल ड्रॉप पकेबे एवं पिला को अधिक पानी देबे पीवा पाई हाइड्रेशन मेंटेन करेंगे ताहले एंटीबायोटिक किसी जरूरत ना 4-5 दिन भितर आपणकर ज्वर एवं थंडा काश सब छाड़ आपन गोटे डिक्टम अच्छी जदि भाइराल एनी भाइराल फीवर इफ यू विल ट्रीट द चाइल्ड इट विल क्योर विदिन 7 days इफ यू विल नॉट ट्रीट द चाइल्ड इट विल क्योर विदिन 1 week दैट मीन्स 1 week 7 days एका जिनस तेणु आपन ट्रिटमेंट न कले आप घर जदि जो चिकित्सा मुझे कहली आप घर करेंगे आप पानी दरकार ना पेसेंट विल बी क्योर।